शाम को 8 बजे मेरा भाई अंडे लेकर आता है और बोलता है मेरे लिए एक करी बना दो। तो मैंने उससे बोला कल बना दूंगी, अभी जो बना है खा लो, वैसे भी टमाटर खत्म हो गया, एक करी नहीं बन पाएगा। वो भी ठहरा जिद्दी, बोला जो है वही डालकर बना दो। मैंने भी जल्दी से अंडे बॉयल करके तेल में फ्राई कर लिया, फिर जीरा से तड़का लगाकर पिसा हुआ प्याज, अदरक, लहसुन, मिर्च और थोड़े मसाले को 10 मिनट तक अच्छे से भून लिया। फिर जितना ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से मैंने पानी लगा दिया। अब मटर का सीजन है तो मेरे यहाँ हर सब्जी में मटर डल जाती है, यहाँ तक कि एग करी में भी मैंने मटर डाल दिया है। बाकी आज के लिए इतना ही।